अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूँ सोनिया ख़ान। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ इंशाअल्लाह ताला आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं मैंगो फ्रूटी। ये हम घर पे तैयार करेंगे और ये बाज़ार से बिल्कुल भी जायके में कम नहीं होती है, बहुत मज़े की होती है। और बच्चे तो इसके बहुत ज़्यादा दीवाने होते हैं, बच्चे बहुत शौक़ से ये पीते हैं। तो आप ये ख़ुद घर पे बनाएं और बच्चों को दें बनाकर। तो चलिए हम ये मज़ेदार सी मैंगो फ्रूटी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने लिया है, मैंगो फ्रूटी बनाने के लिए हमने 3 आम लिए हैं और 1 कच्चा आम लिया है। तो हमें सेम यही रेशो रखना होगा इसका। 3 हम आम लेंगे मीठे और साथ में हम 1 कच्चा आम लेंगे। तो इनको हम काट लेते हैं। और चीनी हमने ली है 250 ग्राम। तो सबसे पहले हम आम काट लेते हैं छिलका उतार के। इनका हम छिलका उतार लेंगे। हम आम को काट लेंगे ऐसे। ऐसे ही हम कीवी को भी काट लेंगे। कीवी को भी हम सेम इसी तरह से काटेंगे। अब हमने एक पतीली ले ली है, इसमें हम ये डाल देंगे और 300 ml हमने ये पानी लिया है, ये हमने डाल दिया है। तो अब हम इसको गैस पर चढ़ाएंगे। इसको हम ढक्कन लगाकर तकरीबन 10 मिनट तक पकाएंगे। इतना पकाएंगे कि जो कीवी है इसकी कच्चा आम है ये गल जाए। तो इसको हम 10 मिनट के लिए कवर कर देते हैं और इसको पका लेते हैं अच्छी तरह से। 10 मिनट हो चुके हैं इसको पकते हुए। ये देखिए आम अच्छी तरह से गल चुके हैं। अब हम इसमें चीनी शामिल करेंगे। अब चीनी डाल के इसको हम 2 से 3 मिनट तक पका लेंगे। उसके बाद हम इसको ठंडा करेंगे। ये देखिए आम हमारे ठंडे हो चुके हैं बिल्कुल। अब हम इसको ब्लेंड करेंगे। हमने ये एक जार ले लिया है इसे, तो हम इसमें डाल के इसको ब्लेंड कर देंगे। ये देखिए ब्लेंड हो गया। तो चलिए अब हम इसको स्ट्रेनर में ऐसे छान लेते हैं। इसको हम अच्छी तरह से छान लेंगे। ये बाकी का भी हम ऐसे ही छान लेंगे। तो ये देखिए हमने इसको स्ट्रेन कर लिया है। अब ये इसका हम ये साइड में रखेंगे इसको। तो ये देख सकते हैं आप, हमारी फ्रूटी थोड़ी गाढ़ी ज़्यादा है। तो इस टाइम पे इसमें हम थोड़ा सा ठंडा पानी ऐड कर देंगे। थिकनेस आप इसकी अपनी मर्ज़ी से रख सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। ये देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट इस टाइम तैयार हो गई है। गिलास में हमने आइस क्यूब्स डाल दिए हैं। ये देखिए कितनी हमारी मज़ेदार, बहुत ही डिलीशियस मैंगो फ्रूटी तैयार हुई है। तो लीजिए हमारी फ्रूटी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। और आप भी मेरी रेसिपी को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगे, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।